दोस्तों मैं हूँ शहरी और मैं आपको बता रहा हूँ कि किसी को भी सिगरेट नहीं पीनी चाहिए, क्योंकि मैं तो पीता हूँ। मेरा नाम है शहरी, मैं सिगरेट पीता हूँ। तो सिगरेट में जैसे ही मैं सिगरेट पीता हूँ वैसे ही मेरे शरीर के अंदर एनर्जी आती है। तो दोस्तों कुछ ही देर में हम चाइनीज़ मैडम के पास पहुँच जाएंगे। मैडम को मैं लव यू बोलूँगा और मैडम की अब आवाज़ चेक करना, मैडम की आवाज़ बहुत अच्छी। थैंक यू वेरी दोस्तों मच। जैसे कि मैंने आपको बताया इस मैडम की आवाज़ बहुत अच्छी थी। दोस्तों मैं फिर सिगरेट पी रहा हूँ, क्योंकि सिगरेट जैसे ही मैं सिगरेट पीता हूँ वैसे ही मेरे शरीर के अंदर एनर्जी आती है। मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में।